जानना चाहते हो मैं सबसे ज्यादा नफरत किससे करता हूँ? और यही वजह है मिकासा कि बचपन से हमेशा मुझे तुमसे नफरत थी। तुम्हें लगता है कि तुम्हें भुलाकर वो किसी और के साथ खुशी से रह सकती है? हाँ, पता नहीं। भला ये कैसा जवाब था? याद रखो मैंने अब तक तुम्हें माफ नहीं किया। भला खुद को समझते क्या हो जो मिकासा की फीलिंग्स को ऐसे ठुकरा रहे हो? उसके लिए हमेशा पहले तुम रहे हो, यहाँ तक कि वो खुद भी नहीं। तुम्हें सच में लगता है कि मुझे भूल जाओ कहने से वो सब भूल जाएगी? मैं नहीं चाहता वो किसी और के साथ जाए। चाहता हूँ कि हम जिंदगी भर साथ रहे और मेरे मरने के बाद भी वो मुझे कम से कम 10 साल तक याद रखे।